गुड मॉर्निंग सांग मैंने आज सकाल आरंभ होता है ट्राफिक रु आज वेडनेसडे थिला आउ थिला वर्क फ्रॉम ऑफिस सो ऑफिस रे पहुँच के काम सारिकी इवनिंग रे मु घर को रिटर्न कर देली आसला बेलू देखिली जे हजबैंड आनिकी चिकेन आनिकी मैरिनेट कर रखी देइछन्ती तापर से निजे ताको कषिकी रोषे भी करदेले आम मैंने जेहेतु ओडिशारू आमर तो आलू न ऐड कले तो हेनी तो बड़ बड़ आलू काटिकी भी से पकईले आउ चिकेन मैरिनेट कर रखिले ताको देकरी पूरा भल से एते टेस्टी बनई बढ़िया गोटे चिकेन तरकारीटे करते आम दुजन जाक राति चिकेन आउ रोटी खाई आम शोई पड़ू तो ये थिला डे 3 ऑफिस वर्क देन पर्सनल लाइफ टिके डिसबालांस हो जाऊँगी बट इट्स ओके जब टिके मैनेज करने ताले बहुत किसी क्वालिटी टाइम भी एक संगे स्पेंड करी हबो। आपण मानकर वीकडेज केमिति जाउची वीकेंड केमिति जाउची प्लीज कमेंट करंतु आ मो चैनल टी को सब्सक्राइब मध्य करंतु। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग।